बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना तांडव रचिला कालबैशाखी काली आहरी 4 दिन कालबैशाखी नहीं सतर्क सूचना बढ़ वर्षा पवन जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआई वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे उपकूल ओडिशा रे अनेक जगह कालबैशाखी तांडव कालबैशाखी वर्षा आनिला प्रचंड तातीरु आश्वस्ति कटक भुवनेश्वर ढेंकानाल और पुरी रे घड़घड़ी वर्षा सह 30 रु 50 किलोमीटर बेगरे पवन बही आसंता काली बढ़िबो कालबैशाखी तांडव। तेबे बांकी अंचल में कालबैशाखी प्रभाव देखा मिली वर्षा लगी रही बेले विभिन्न अंचल में बड़ बड़ गछ भांगी रास्ता पर पड़ी। तेबे बांकी कटक रास्तार कुशपंगी निकट में अनेक गछ रास्ता पर पड़ा देखा मिली फल बांकी कटक रास्त यातायात बाधाप्राप्त होइछे। दिन 11:30 जाए भुवनेश्वर अनुभूत होता 39.2 डिग्री तापमात्रा एवं तातीरु सामान्य आश्वस्ति मिली। तेबे कालबैशाखी वर्षा पवन जो अनेक स्थान में व्यापक क्षयक्षति घटी तुरंत क्षयक्षति रिपोर्ट देवाकू जिलापाल मानकू एसआरसी निर्देश देइछन्ति। सेपटे जीवनहानि घटी आहत होते रिपोर्ट देवाकू कहुଯାଇଛି। आसंता काली कालबैशाखी प्रभाव बढ़िबाकू थिबा नै सतर्क सूचना जारी कर जाइछे। एही समय वज्रपातर विपद थिबारु घरे रहिबा पई कहुଯାଇଛି। आ एपटे पुरी जिल्लार सत्यवादी ब्लॉक अंतर्गत अलगमु ग्राम पंचायतर बहु पुरातन बाबा गतेश्वर देवंकर मंदिर उपर दधि नौती खसी पड़ी भांगी चूरमार होइथवा जଣା पड़िछे। भयंकर वज्रपात कालबैशाखी प्रभाव में यह देखा मिली।